हेलो एंड वेलकम, मैं हूं विवान और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का हॉटेस्ट न्यूज शो प्लैनेट बॉलीवुड न्यूज। हम एक बार फिर हाजिर हैं बॉलीवुड की लेटेस्ट न्यूज एंड हॉट गॉसिप्स लेकर। सो व्हाई वेट, लेट्स स्टार्ट विद टुडेज हेडलाइंस। एसआरके की इंस्पिरेशनल स्पीच ने कैसे किया उनके फैंस को डिसअपॉइंट, और दिखाएंगे आपको ऐसी टॉप 10 स्टोरीज जिन्होंने इस हफ्ते क्रिएट किया बज। Recently, SRK ने दी एक ग्रेट इंस्पिरेशनल स्पीच इन दिल्ली एट अ बिग मैनेजमेंट कन्वेंशन। हाउएवर, विद इन अ फ्यू डेज रिवील हो गया उस स्पीच का एक ऐसा फैक्ट दैट इट नाउ हैज टर्न आउट टू बी अ लिटिल डिजास्टर्स फॉर हिम। मोर ऑन दिस इन आवर टॉप स्टोरी। नोन फॉर हिज वेट, known for his classic conversation skills, SRK undoubtedly is Bollywood's one star who has always been appreciated for his communication skills. But recently, ek event par unki yahi skill ban gayi unke fans ke liye disappointment ka reason. जैसे कि सबको पता है कि दिल्ली में हुए एक प्रेस्टीजियस मैनेजमेंट कन्वेंशन में एसआरके ने दी एक स्पीच जिसके लिए उन्हें मिला एक स्टैंडिंग ओवेशन भी, लेकिन उनकी स्पीच के पीछे का लूपहोल हो गया है रिवील। वेल, शाहरुख स्पीच एट दिस कन्वेंशन इज अक्यूज्ड ऑफ लिफ्टिंग एग्जैक्टली सेम लाइंस फ्रॉम फेमस ऑथर जेके राउलिंग स्पीच एट हार्वर्ड कमेंसमेंट। एसआरके की स्पीच में कुछ फ्रेजेस ऐसे हैं जो कि हैं एग्जैक्टली सेम एज जेके राउलिंग्स। फॉर इंस्टेंस, शी टॉक्स अबाउट हाउ हर पेरेंट्स एंड शी हैव सीन पॉवर्टी फॉर अ लॉन्ग टाइम। राउलिंग कोट्स, I quite agree with them that it is not an ennobling experience. Poverty entails fear and stress and sometimes depression. It means 1,000 petty humiliations and hardships. And now have a look at what SRK shared at this convention. He says, "Let me tell you, poverty is not an ennobling experience at all. Poverty entails fear and stress and sometimes depression. I have seen my parents go through it many times. It means 1,000 petty humiliations and hardships." Itna hi nahi, SRK chose to conclude his speech exactly the way Rowling did. "Your qualifications, your CV are not your life. Though you will meet many people of my age and older who confuse the two. Life is difficult and complicated and beyond anyone's total control. And the humility to know that will enable you to survive its vicissitudes." ये तो थी वो लाइंस जो SRK ने यूज की इन हिज स्पीच विदाउट गिविंग राउलिंग एनी क्रेडिट फॉर इट। SRK की स्पीच का फ्लो स्ट्रक्चर भी एग्जैक्टली सेम है एज जेके राउलिंग स्पीच। शी स्टार्ट्स बाय कंप्लेनिंग अबाउट बीइंग आस्क्ड टू गिव अ स्पीच एट सच अ ह्यूज प्लेटफॉर्म एंड हाउ शी इज सो स्केयर्ड टू बी अ पार्ट ऑफ इट एंड कंटिन्यूज टू टॉक अबाउट हर पेरेंट्स, पॉवर्टी एंड फेलियर्स। वैसी ही कुछ शुरुआत की SRK ने भी, वेयर ही सेड, "फर्स्ट ऑफ ऑल, इट्स रियली स्कैरी हियर। इट्स वेरी सैड दैट इन सच एन ऑगस्ट कंपनी ऑफ पीपल, बिग बिजनेस हाउसेस एंड मैनेजर्स, ऑल यू कुड मैनेज वाज टू गेट अ स्पीकर from Bollywood to speak at the convention. Now it is possible that SRK's speech writer messed it up. Ya phir ye tha a careless act by Shahrukh himself. Whatever it may be, we would just say, Shahrukh, everyone loves your wit, your way of communication with the crowd. You surely didn't need copy-pasted phrases in your speech. So next time, when you give a speech, we hope you don't disappoint your fans." For Rudrani Chaturaj, Zoom, Mumbai. BlackBerry's launched the Fall Winter 2013 collection at BlackBerry Sharp Nights Progressive, jiska hissa bane Abhay Deol, Aditya Roy Kapoor, Siddharth Malhotra aur Shruti Hassan. More details on this coming up next. India's most desirable menswear brand brings together fashion and cinema on one stage. And this year, BlackBerry's launched the Fall-Winter 2013 collection at BlackBerry Sharp Nights Progressive. Since the theme of the fashion show was progressive, the concept celebrated the best of new age cinema. Amazing actors like Abhay Deol, awesome performer Aditya Roy Kapoor, newbie Siddharth Malhotra, all the three stars managed to set the stage on fire with their aura and presence. Itna hi nahi, mixing live beats and vocals for the crowd were blot, and the versatile singer actor Shruti Hassan. Humne yahan in tino stars se baat bhi ki aur unse janna chaha ki wo kitne excited hain about their show. I'm looking forward to seeing Shruti Hassan perform. Okay. Correct. I think a lot of fun and us walking the ramp and the final pose. Okay. Fine. I'm looking forward to that. Yeah, I'm looking forward to walking the ramp actually. I enjoy walking the ramp. We also spoke to Shruti, jinhone humein apni performance ke baare mein bataya. Well, BlackBerry Sharp Nights all about very sharply dressed men, of course. But they've always had this really nice idea to bring together a music collaboration that's progressive, that's two genres that you don't imagine putting together. So today I'm here to sing with Blot. Stars ki itni great ensemble se to humne aapko mila diya. Ab aaiye BlackBerry's menswear ke director Mr. Nitin Mohan se bhi jante hain is event ke bare mein. So I think given the response that we've got over the last three events, so of course the heartbeat sort of was up and
thumping against the chest, but I think the team handled it beautifully well, and as it sort of panned out. We must say, BlackBerry Sharp Knights Progressive did manage to pull it off really well. For Hardik Tanna, Zoom, Mumbai. अब बारी है इस हफ्ते की टॉप 10 स्टोरीज जानने की. दोज हू मिस्ड आउट ऑन आवर शो, हम आपके लिए लेकर आए हैं बॉलीवुड का पूरा वीकली अपडेट हमारे इस काउंटडाउन में. तो चलिए शुरू करते हैं इस हफ्ते का काउंटडाउन. अभिषेक और ऐश्वर्या की ये जोड़ी सिल्वर स्क्रीन पर एक बार फिर कब धूम मचाएगी, यही धूम मची है आजकल बी टाउन के कॉरिडोर्स में. एंड दैट्स द रीजन व्हाई दिस न्यूज इज ऑन अ काउंटडाउन एट नंबर 10. कुछ दिनों पहले पेपर्स में खबर आई थी कि ऐश्वर्या और अभिषेक जल्द ही एक फिल्म में साथ नजर आएंगे जिसका नाम होगा हैप्पी एनिवर्सरी, और इसे डायरेक्ट करेंगे एडमैन प्रहलाद कक्कर, जिसका कॉन्फर्मेशन खुद प्रहलाद कक्कर ने किया प्रिंट में ऐसा कोट देकर. We plan to start shooting in South Africa in the first month of 2014. It was Gaurang's call to cast Aishwarya. I was thrilled that I shall be working with her and Abhishek. Frankly, I wasn't sure if she'll say yes to our film, but she consented. And trust me, we are still celebrating. प्रिंट में ऐसी खबर आते ही जूम ने इन्वेस्टिगेट करना शुरू कर दिया कि इस खबर में कितनी सच्चाई है. ये बात सच जरूर है कि प्रहलाद हट अप्रोच्ड ऐश्वर्या एंड अभिषेक, और ये दोनों स्टार स्क्रिप्ट सुनने के लिए भी राजी हो गए थे. मगर इन दोनों एक्टर्स की तरफ से कॉन्फर्मेशन आने से पहले ही प्रहलाद कक्कर ने मीडिया में ये न्यूज फैला दी कि ऐश्वर्या एंड अभिषेक आर डूइंग हिज फिल्म. कुछ दिनों पहले जब हम ऐश्वर्या और अभिषेक से इस इवेंट पर मिले थे, तब भी इन दोनों स्टार्स ने प्रहलाद कक्कर के प्रोजेक्ट पर सिर्फ इतना ही कहा कि नथिंग हैज बीन फाइनलाइज्ड एज येट. प्रहलाद, हम दोनों से मिले हैं एक स्क्रिप्ट के लिए, उन्होंने हमें बेसिक आइडिया सुनाई है, बट वी आर स्टिल टू हियर द स्क्रिप्ट एंड थिंग्स आर स्टिल टू बी कंफर्म्ड. आई थिंक इट्स वेरी प्रीमैच्योर टू से एनीथिंग. कैटरीना ने एक बार फिर अपने ब्रांड के प्रमोशनल इवेंट को कर दिया स्किप. दिल्ली में अपने मोबाइल ब्रांड के प्रमोशनल इवेंट पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को बैन कर देने के बाद अब कैटरीना कैफ ने अपने एक और ब्रांड को साफ कर दिया है कि मीडिया की मौजूदगी वाले किसी भी इवेंट पर वो फिलहाल नहीं जाने वाली हैं. हम आपको बता दें कि ये ब्रांड एक पॉपुलर मैसेजिंग ऐप ब्रांड है जिसके रिप्रेजेंटेटिव स्पेशली जापान से इंडिया आए हुए हैं, और उन्हें अपनी ब्रांड एम्बेसडर कैटरीना के साथ एक प्रमोशनल इवेंट करना था ताकि इंडिया में कैटरीना के जरिए वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँच पाए. इस वीक हमने आपको दिखाई SRK के डांस टूर के रिहर्सल्स की झलक. SRK को अकंपनी कर रहे बाकी स्टार्स कैसे जी जा एक करके रिहर्सल्स कर रहे थे टू पुट अप अ वंडरफुल शो, ये भी हमने आपको दिखाया. और आज काउंटडाउन के नंबर 8 पोजीशन पर है SRK के उसी डांस टूर के पिक्चर्स जहां SRK से लेके रानी और माधुरी दिख रहे हैं एंटरटेनिंग द ऑडियंस. ऑल्सो सीन इन द पिक्चर्स इज SRK रोमांसिंग जैकलिन फर्नांडिस. वेल, SRK की डांस टूर की ये पिक्चर्स डेफिनेटली इंडिया में बैठे उनके फैंस के लिए है अ ट्रीट टू वॉच, एंड दैट्स व्हाई ही इज ऑन नंबर 8 दिस वीक. शाहिद कपूर ने जैसे ही इमरान खान को मिलन टॉकीज में किया रिप्लेस, साथ ही एक्ट्रेस प्रियंका के भी आउट होने की खबरें रूमर मिल्स में बाहर फैल गईं. क्या प्रियंका नहीं करना चाहती शाहिद के साथ काम, ये खबर है ऑन काउंटडाउन नंबर 7. और इस न्यूज पर खुद एक्सक्लूसिवली मिलन टॉकीज के डायरेक्टर तिग्मांशु ने की है हमसे बात. कुछ चीजें बदली है और वो सारी जो कॉम्बिनेशन है एक्टर एक्ट्रेसेस का, वो शायद ना करें. प्रियंका कर रही थी पहले और उस वक्त इमरान खान थे उसमें, लेकिन कुछ चीज़ें बदली हैं और वो सारी जो कॉम्बिनेशन है एक्टर एक्ट्रेसेस का, वो शायद ना करें. तो अभी मिलन टॉकीज के लिए हम लड़की ढूंढ रहे हैं, इस एक हफ्ते के अंदर डिसाइड हो जाएगी. Well, इसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि मौसम से लेकर अब तक शाहिद के नाम कोई ब्लॉकबस्टर नहीं है. इसी बीच आई शाहिद प्रियंका की फिल्म तेरी मेरी कहानी भी बॉक्स ऑफिस पर दम तोड़ गई थी, और फटा पोस्टर निकला हीरो भले ही अब भी बॉक्स ऑफिस की रेस में डटी हो, पर ये तो सबको पता चल गया है कि फिल्म अपनी कॉस्ट रिकवर करने के अलावा कोई बड़ा कारनामा करने में नाकाम रही है. ऐसे में प्रियंका को शाहिद के साथ पैर ना होना ही शायद अपने करियर के लिए भला लग रहा हो. बे
बेशरम की स्क्रीनिंग की सबसे बड़ी हाईलाइट रही रणबीर का उनकी फिल्म के डायरेक्टर को इग्नोर करना। सुनने में आया है कि स्क्रीनिंग में आए रणबीर ने अभिनव को पूरी तरह इग्नोर किया। जी हाँ, यही है रणबीर की नई फिल्म की रिलीज से जुड़ा सबसे बड़ा अपडेट कि बॉक्स ऑफिस पर आई रणबीर की बेशरम के डायरेक्टर को स्क्रीनिंग की रात थिएटर के बाहर खड़े हुए कैप्चर किया गया। गौर करने वाली बात यह है कि भले ही अभिनव ने हॉल में पहले या बाद में एंट्री ली हो, पर वहां मौजूद लोगों की माने तो रणबीर की एंट्री और एग्जिट के बीच अभिनव पूरे वक्त स्क्रीनिंग हॉल के बाहर ही खड़े नजर आए। ऐसे में सवाल तो बनता है कि क्या एक दूसरे की मौजूदगी के बारे में इन दोनों एक्टर डायरेक्टर को नहीं पता था। इस वीक की नंबर 5 बज मेकर है सोनाक्षी सिन्हा, हु हैज क्रिएटेड अ बज विद हर मोस्ट फ्रैंक इंटरव्यू टिल डेट। एक मुंबई डेली को दिए इंटरव्यू में सोनाक्षी ने काफी सारे कैंडिड कन्फेशंस किए, स्टार्टिंग विद हर फैमिली। सोनाक्षी से जब पूछा गया इफ शी इज अवेयर अबाउट द अलेज्ड रोमांस बिटवीन हर फादर एंड यस्टरडे एक्ट्रेस रीना रॉय इन द पास्ट, तो नो कमेंट्स की जगह सरप्राइजिंगली सोनाक्षी ब्रेवली आंसर्ड सेइंग, I think it happened when I was not even born, so it's not something I would have known when I was growing up. Sonakshi further clarifies, I'm not going to crucify my father for something he did years back. It is his past and everybody has a past. और जब सोनाक्षी से पूछा गया कि वो अगर फ्यूचर में कभी रीना रॉय के सामने आई तो how would she react? She added, I'm a very well brought up girl and I will treat her the way I treat my other elders. I will say, Namaste auntie, how are you? Why would I treat her any differently? वैसे सिर्फ पर्सनल लाइफ ही नहीं, सोनाक्षी डिडंट थिंक ट्वाइस बिफोर कमेंटिंग ऑन विद्या बालन्स बोल्डनेस एज वेल। शी सेज, नो मैटर हाउ मच आई लव इट, आई विल नेवर डू अ फिल्म लाइक द डर्टी पिक्चर। नाउ दैट्स अ नोन फैक्ट दैट सोनाक्षी इज क्वाइट अप्रिहेंसिव अबाउट ऑन स्क्रीन किसिंग एंड डोनिंग अ बिकनी ऑन स्क्रीन। खैर, सोनाक्षी के इन कन्फेशंस ने उन्हें डेफिनेटली बना दिया इस वीक का नंबर 5 बज मेकर। Planet Bollywood News में फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, लेकर आपका ही मच जाएगा as our countdown is not over yet. Well, our countdown is not over yet. अब जरा नजर डालिए इस हफ्ते की और भी ज्यादा हॉट एंड सिजलिंग न्यूज पर। इस वीक के नंबर 4 बजमेकर हैं सलमान खान एंड हिज डिमांड इन द मार्केट। एक बड़ी अवार्ड्स नाइट के फेस बनने की जिम्मेदारी एक बार फिर सलमान खान को मिल सकती है। रिपोर्टेडली कभी श्रीलंका में हुई जिस अवार्ड नाइट में सलमान खान ने चार चांद लगाए थे और जिस अवार्ड नाइट का बच्चन रहे हैं लंबे वक्त तक फेस, सुनने में आया है कि वो अवार्ड्स नाइट बुरी तरह हार गई है टीआरपी की रेस में। पहली बार ऑर्गेनाइज किए गए टॉयफा अवार्ड्स के मुकाबले ही नहीं बल्कि रिपोर्टेडली एक कॉमेडी चैनल की कंपैरेटिवली काफी छोटी अवार्ड नाइट ने भी उस अवार्ड सेरेमनी को टीआरपी के मैदान में मात दे दी, वो भी उस अवार्ड नाइट को जो पिछले 14 सालों से बॉलीवुड पर छाई हुई थी। इसी बात से परेशान शो के ऑर्गेनाइजर्स अभी से नेक्स्ट ईयर होने वाली सेरेमनी के लिए दिग्गज बॉलीवुड सेलेब को अपना फेस बनाने की तैयारी में जुट गए हैं। और सोर्सेस की माने तो ऑर्गेनाइजर्स ने दोबारा सलमान खान को अपने इवेंट से जोड़ने की एफर्ट्स तेज कर दी है। ऐसे में अगर सलमान को दोबारा इस अवार्ड नाइट का फेस बनाया जाता है तो इतना तो साफ है कि वो भी किंग खान की तरह वहाँ नेक्स्ट ईद पर रिलीज होने वाली अपनी फिल्म का प्रमोशन जरूर करना चाहेंगे। ऐसा हुआ तो सलमान की किक का प्रमोशन भी हो जाएगा और अवार्ड नाइट से सलमान का एसोसिएशन होते ही टीआरपी को मिलने वाली किक से ऑर्गेनाइजर्स की विश भी पूरी हो जाएगी। इस वीक की नंबर 3 बज मेकर बनी है मलिका शरावत फॉर हर येट अगेन बोल्ड स्टेटमेंट्स जो कि उन्होंने दी एट अ प्रमोशनल इवेंट ऑफ हर रियलिटी शो। यू गेव एन इंटरव्यू वेयर यू सेड दैट इंडिया इज रिग्रेसिव एंड डिप्रेसिंग, सो व्हाई वुड यू लाइक टू कम टू दिस कंट्री एंड फाइंड ट्रू लव इफ यू एनीवे हैव लाइक नॉट रियली पॉजिटिव फीलिंग्स अबाउट दिस कंट्री। आई थिंक यू नीड टू डू योर होमवर्क वेल, आई थिंक यू नीड टू डू योर होमवर्क वेल बिकॉज़ आई सेड इंडियन सोसाइटी इज रिग्रेसिव फॉर वुमेन। आई थिंक इट्स अ वेरी वेरी रिग्रेसिव स्टेट फॉर वुमेन। एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर इंडिया को रिग्रेसिव कंट्री बताने वाली मलिका शेरावत ने एक बार फिर दोहराई वही पुरानी बात। The only point was that in an international platform and everybody is looking at Mallika Sheravat representing India,
you go out there and say India is a regressive. I was first of all, I was not representing India. आप मुझे बहुत ज़्यादा importance दे रहे हैं. मैं तो वहाँ important for us. No. मैं तो वहाँ एक film के साथ भी नहीं गई थी. You said your roots are from this country. You Absolutely. Are from this country. But I'm not going to lie. एक तरफ तो उन्होंने इंडिया को regressive country बताया for women. दूसरी तरफ जब उन्हें इस show पर wine test करने की बात आई तो उन्होंने खुद को एक middle class लड़की बताकर पल्ला झाड़ लिया. ये wine वगैरह मेरी समझ में नहीं आती. मैं मिडिल क्लास लड़की हूँ. मेरी मिडिल क्लास थॉट्स है. हीरोइन बन गई तो क्या हुआ. ये सब चीजें मेरी ना समझ में आती ना मुझे चाहिए. ये आप रख लीजिए. तो कुछ इस तरह मलिका शरावत बनी इस हफ्ते की न्यूज मेकर विद हर डबल स्टैंडर्ड्स एंड डिफेंडिंग स्टेटमेंट्स. इस वीक सलमान खान की प्रोफेशनल फीस बनी है हमारे काउंटडाउन की नंबर 2 बस मेकर. रिपोर्टेडली अपने टेलीविजन शोज के लिए पर एपिसोड हाईएस्ट फीस चार्ज करने वाले सलमान को अपनी एक फिल्म के लिए करना पड़ रहा है पे कट. सोर्सेस की माने तो सलमान की ये फिल्म है किक. सलमान जैकलीन स्टारर इस फिल्म को शुरुआत से ही नेक्स्ट ईयर की ईद रिलीज बताया गया है. इस फिल्म से जुड़ा ये अपडेट तो हम आप तक पहले भी पहुंचा चुके हैं कि सलमान खान को यूके का वीजा ना मिलने की वजह से फिल्म का फॉरेन शूटिंग शेड्यूल कैंसिल कर दिया गया था. लेकिन रिपोर्टेडली किक का यूके शूट कैंसिल होने की वजह से प्रोड्यूसर्स को काफी नुकसान हुआ है. अब मुंबई के पास ही किक के लिए काफी महंगा सेट तैयार किया गया है. जहां यूके ही नहीं फिल्म के आगे की शूट के लिए दिल्ली का सेट भी लगाया जाएगा. और सूत्रों की माने तो सलमान को प्रोडक्शन की बढ़ी हुई कॉस्ट की वजह से अपनी फीस कम करनी पड़ रही है. वैसे फिलहाल ना तो ये पता चला है कि सलमान खान किक के लिए कितने करोड़ चार्ज कर रहे हैं और ना ही इस बात का कोई क्लू मिला है कि सलमान को कितने करोड़ फीस कम करनी पड़ी. प्लैनेट बॉलीवुड न्यूज में फिलहाल वक्त है एक और छोटे से ब्रेक का, लेकिन आप कहीं में जाएगा क्योंकि ब्रेक के बाद भी बहुत कुछ बाकी है. सो प्लीज स्टे विद अस. वेलकम बैक. नाउ इट्स टाइम टू फाइंड आउट कि इस वीक हमारे काउंटडाउन में सबसे ऊपर की जगह किस स्टोरी ने बनाई है, किस स्टार ने क्रिएट किया मैक्सिमम बज. लेट्स फाइंड आउट. न्यूयॉर्क सिर्फ रणबीर के दिल के उतने ही पास नहीं है जितना वो अब तक बताते आए हैं, बल्कि रिपोर्टेडली रणबीर कपूर के लिए न्यूयॉर्क जल्द ही बन सकता है उनका सेकंड होम. और यही है इस हफ्ते की सबसे बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर जो सिर्फ जूम ने आप तक पहुंचाई. लगता है कटरीना के साथ स्पेन हॉलीडे की पिक्चर्स मीडिया में आने के बाद रणबीर एशिया और बाकी कॉन्टिनेंट से भी दूर जाकर छुट्टियां मनाने की तैयारी कर रहे हैं. वैसे रणबीर पहले भी कई बार कह चुके हैं कि न्यूयॉर्क का नाम सुनते ही उनका दिल क्यों धड़क उठता है. मैं 4 साल एक्चुअली अकेले न्यूयॉर्क में रहा हूँ. मैं स्कूल गया था, बट एक भी बार कभी मैं कोई रेस्टोरेंट में या बार में या थिएटर में कोई लड़की अगर मेरे साथ बैठी थी तो मैं उनको देखता था, मुझे कुछ भाव नहीं देते थे. मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ. तो अभी ज़्यादातर मैं फिल्मों में ये सब सीन्स क्रिएट कर रहा हूँ, रिक्रिएट कर रहा हूँ. लेकिन सोर्सेस की माने तो न्यूयॉर्क के लिए रणबीर का ये प्यार इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कि उन्होंने दुबई में सेकंड होम की हंट के अपने मिशन को अब न्यूयॉर्क की तरफ टर्न कर दिया है. रिपोर्टेडली कहा तो ये भी गया था कि बेशरम की रिलीज के बाद रणबीर न्यूयॉर्क जाएंगे फॉर हॉलीडेज. अपनी इस हॉलीडे ट्रिप में वो छुट्टियों का मजा तो लेंगे ही, साथ ही अपने लिए एक लाविश होम की तलाश भी करेंगे. वैसे सोर्सेस ये भी इशारा कर रहे थे कि इस दौरान कटरीना भी न्यूयॉर्क में हो सकती हैं, शायद इसीलिए कि कटरीना के साथ होने से रणबीर को घर पसंद करने में आसानी ही होगी. और हो सकता है कि न्यूयॉर्क से अपने इमोशनल बॉन्ड की वजह से रणबीर ने इस सिटी को अपना परमानेंट हॉलिडे डेस्टिनेशन बनाने का फैसला कर ही लिया हो. FDCI presents Will's Lifestyle India Fashion Week Spring Summer 2014 in association with Fiamma de Will's is back. Catch Asia's largest fashion and trade event at Pragati Maidan, New Delhi from 9th to 13th October 2013. Who do you think is Bollywood's most well-read and well-spoken actor? ये सवाल जब हमने हमारे Twitter viewers से पूछा तो देखिए क्या था उनका reaction. आज हमने अपने Twitter fans से पूछा कि who according to them is the most well-spoken and read actor of Bollywood. तो आइए देखते हैं क्या आए responses. Shahrukh Khan, he always uses quotes from various books and other literature. His spontaneity is fab. He is undoubtedly best orator. It is definitely Sonia Bachchan. He is the most polite, well-spoken, encouraging, educated and a person with a determined nature. Salman Khan, the way he speaks, nobody can do that. He attracts millions by his cool style of speaking. He is unique. क्या रणबीर की फिल्म बेशरम बॉक्स ऑफिस के वीकेंड कलेक्शंस में कुछ इंप्रूवमेंट दिखा पाई है या नहीं, हम आपको इसकी फुल अपडेट देंगे हमारे बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट में ओनली ऑन बी टुनाइट टुमारो एट 10 PM. विद दिस इट्स अ रैप. प्लैनेट बॉलीवुड न्यूज में कल हम फिर लौटेंगे लेकर बॉलीवुड की और भी लेटेस्ट न्यूज एंड गॉसिप. टिल देन कीप वॉचिंग जूम, इंडियाज नंबर 1 बॉलीवुड चैनल.